दोस्तों अभी जो है एक LG का CRT टीवी मैं रिपेयर करने वाला हूँ। यहाँ पे एक कंप्लेन ये है कि कस्टमर बोल रहा है कि ये चलने का तो चल रहा है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, बट इसका जो आवाज़ है, आवाज़ आधा 1 घंटा चलने के बाद आवाज़ फटने लगता है, फरफराहट जैसा आवाज़ आने लगता है और जैसे स्क्रैच जैसा लगने लगता है। मतलब कट-कट के आवाज़ आता है, कभी नहीं आता है, कभी रुक जाता है, मतलब आवाज़ फँस जाता है, ऐसा कुछ मतलब आवाज़ चेंजेज़ हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे पिक्चर जो है पूरा बिल्कुल क्लियर चल रहा है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आवाज़ में केवल प्रॉब्लम हो रहा है, वो भी आधा 1 घंटा चलने के बाद। ऐसे शुरू में चल रहा है, ठीक चल रहा है, आधे 1 घंटे चलने के बाद ये जो प्रॉब्लम कर रहा है। तो मैं आपको इसको चलाकर और दिखा रहा हूँ, देखिए किस तरीक़ा से फ़ॉल्ट इसमें बना हुआ है और फिर जो है इसको मैं रिपेयर करके आपको दिखाऊँगा। कस्टमर इसका थोड़ा जल्दीबाजी में है, जल्दीबाजी में ही इसको ठीक करेंगे, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे जो है बैक कवर को मैं ओपन करके और मैं आपको प्रॉब्लम किस तरीक़ा से बना हुआ वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम किस तरीक़ा से ये चीज़ आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे जो है मैंने AV भी लगाया है, यहाँ पे RC सॉकेट, यहाँ पे ऑडियो भी मैंने दिया है और यहाँ पे एक स्पीकर मैं अलग से एक लगाया हूँ क्योंकि इसका एक स्पीकर ख़राब है। यहाँ पे किस तरीक़ा से समस्या बना हुआ है यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा। ये टीवी थोड़ा देर मैंने चला के पहले रखा हुआ, इसलिए जो है मैं यहाँ पे टेस्ट करा पा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको पिक्चर दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए फ्रंट में लेके मैं चलता हूँ, देखिए यहाँ पे पिक्चर में भी कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे पूरा बिल्कुल क्लियर चल रहा है, ठीक है। बट यहाँ पे प्रॉब्लम कर रहा है आवाज़ में, यहाँ पे सरसरापन, खरखरापन, ऐसा कटा फटा आवाज़, यहाँ पे स्क्रैच जैसा यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, कभी आवाज़ रुक भी जा रहा है, यहाँ पे सुनाई आपको दे रहा होगा। ये स्पीकर टीवी से ही मैंने कनेक्ट किया है, ठीक है, क्योंकि इसका एक स्पीकर ख़राब है। यहाँ पर मैं आपको सुनाऊँ तो देखिए उसी तरीक़े का प्रॉब्लम यहाँ पर भी बना हुआ है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे रिपेयर किया जाता है, क्या इसमें फ़ॉल्ट है और मैं आपको जो है स्टेप बाय स्टेप करके दिखाता हूँ इसको कैसे रिपेयर करेंगे। आपसे हर वीडियो में मैं आपसे बोलता हूँ कि अगर आपको कोई कंपोनेंट्स डैमेज मिल रहा है तो उसको जो है चेंज करना चाहिए। तो यहाँ पे जो है मेरा साउंड सेक्शन का मैं यहाँ पे सब कुछ क्लियर किया हूँ, यहाँ पे देखा हूँ तो कोई भी ऐसा कंपोनेंट्स मुझे दिखाई नहीं दिया है जिसे हम चेंज करें, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा IC था, IC का मैंने सप्लाई भी चेक किया, जो हमारा VCC आता है उसको भी मैंने टेस्ट किया, तो वो भी मेरा प्रॉपर बन रहा है। और जो है फॉल्ट जब आधे घंटा 1 घंटे के बाद बन रहा है तब भी मैंने सप्लाई को टेस्ट किया, तो ये जो है सप्लाई प्रॉपर बन रहा है। कभी कभी ऐसा भी देखा जाता है कि IC को फॉल्ट हो जाने के कारण या जो है इसके सप्लाई में कोई कंपोनेंट्स वगैरह ख़राब हो जाने के कारण या शॉर्टिंग वगैरह बनने के कारण भी आपका जो है सप्लाई कुछ देर के बाद ड्रॉप हो जाता है, तो उस स्थिति में भी ऐसा प्रॉब्लम आता है। बट ऐसा यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे सप्लाई भी सही आ रहा है, ठीक है। और आधे 1 घंटे के बाद जो है ये प्रॉब्लम हो रहा है, तो मुझे शक जा रहा था IC पे, क्योंकि IC से भी ऐसा फॉल्ट आता है। आधे 1 घंटे के बाद जब IC हीट होता है तो जो है IC से भी ऐसा प्रॉब्लम होता है, आधे 1 घंटा चलता है उसके बाद जो है IC काम नहीं करता है सही से, उस तरीके का प्रॉब्लम भी देखा जाता है। मैंने 2-4 पहले इसके भी ठीक किया है, IC से भी फॉल्ट बनता है। तो यहाँ पे मैंने IC निकाल दिया, इस IC का नंबर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे देखिए LA42152। तो LA42152 नंबर का ये 12 पिन का IC होता है, इसको मैंने जो है निकाल दिया। निकालने के बाद इसे मैंने ढूंढा भी है अपने पास, बट हमारे पास नहीं है। यहाँ पे जितना भी ओल्ड किट था उसमें भी मैंने देखा है, इस नंबर का IC मेरे पास नहीं है। तो अभी जो है मार्केट में जाना पड़ेगा, तो मार्केट में तो अभी जाएंगे नहीं क्योंकि कस्टमर थोड़ा जल्दीबाजी में है और ये IC भी मिलना काफ़ी मुश्किल है, ठीक है। ये ओल्ड मॉडल IC है, तो ये ज़्यादातर आपको मार्केट में नहीं ही मिलेगा, और मिल भी जाएगा तो वहाँ पे जाना पड़ेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट यहाँ पे कस्टमर थोड़ा जल्दीबाजी में है। तो यहाँ पे मैं करने क्या वाला हूँ, यहाँ पे एक मॉड्यूल आता है, उस मॉड्यूल को यहाँ पे लगा के और ये जो है प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला हूँ। यहाँ पे IC का ही प्रॉब्लम है, IC यहाँ पे न मिलने के कारण मॉड्यूल हमें अभी लगाना पड़ रहा है, ठीक है। तो चलिए मॉड्यूल लगा के और जो है आधे घंटा इसको हम टेस्ट कर ले रहे हैं, उसके बाद जो है आपको वीडियो को फिर से रिकॉर्ड करता हूँ और जो है वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि आखिर में ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है या कुछ और प्रॉब्लम है। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा यहाँ पे स्किप करते हैं और चलते हैं आगे की प्रोसेस की ओर। यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये जो है हमारा बोर्ड है, इसको मैंने यहाँ पे लगा लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपको आसानी से मार्केट में ये जो है मॉड्यूल मिल सकता है और मिल ही जाएगा।
तो इसमें जो है 2 स्पीकर बजाने वाला होता है। तो यहाँ पे स्पीकर का भी मैं कनेक्शन कर लिया हूँ। ये जो है स्पीकर का कनेक्शन है। इसका एक जो स्पीकर ख़राब है, यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला स्पीकर ख़राब है। तो स्पीकर को मैं यहाँ पे चेंज नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कस्टमर ने बोला है कि स्पीकर को चेंज नहीं करने के लिए। तो इसका जो है एक स्पीकर उसी का कनेक्शन मैं यहाँ पे कर दिया हूँ। और ये जो है हमारा ऑडियो के लिए हो गया। तो ऑडियो मैं सीधे यहाँ से लिया हूँ, यहाँ RC सॉकेट से, ठीक है। और ये जो है हमारा सप्लाई हो गया। तो सप्लाई मैं ले लिया हूँ IC का ही, मैं VCC यहाँ पे मैं दे दिया हूँ, ठीक है। क्योंकि ये जो हमारा बोर्ड है 8 से 24 वोल्ट के अंदर का जो भी सप्लाई होता है उस पे ये जो है वर्क कर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी यहाँ पे VCC है यहाँ पे मिल रहा है, जिससे ये बोर्ड ऑन हो रहा है। और यहाँ पे जो है स्पीकर ये आउट कर रहा है। और ये जो है लेफ़्ट राइट ऑडियो है। तो यहाँ पे मैं एक ही ऑडियो दिया हूँ क्योंकि स्पीकर एक ही यहाँ पे बजाना है। एक स्पीकर ऑलरेडी यहाँ पे ख़राब है, ठीक है। तो उसको मैं अभी चेंज नहीं कर रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पे फाइनली अब मैं आपको टेस्ट करा देता हूँ। ये मॉड्यूल लगाया हुआ आधे 1 घंटा हो चुका है। मतलब मैं संतुष्ट हो गया हूँ कि हाँ ये जो है प्रॉब्लम अब सॉल्व हो गया है। पहले जो था वो IC से था, ठीक है, ये वाला IC से। तो कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम देखा जाता है कि IC जो है कुछ देर चलने के बाद कुछ अपना रंग स्वभाव दिखाने लगता है, आवाज़ में फॉल्ट कर देगा, या जो है चरचरापन आवाज़ आने लगेगा, या कुछ ऐसा आवाज़ आने लगेगा जो कि आपको अच्छा न लगे, ठीक है। तो IC से ऐसा फॉल्ट देखा जाता है। जब ये हीट होता है आधे घंटा चलता है उसके बाद जो है प्रॉब्लम आता है। इस तरीके का प्रॉब्लम मैं 2-4 पहले भी ठीक कर चुका हूँ, ठीक है। इसलिए मैंने ज़्यादा यहाँ पे कुछ इधर उधर नहीं किया हूँ और सीधे मैंने IC को चेंज किया। IC जो है मुझे मिला नहीं तो यहाँ पे मैंने मॉड्यूल लगा दिया, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको टेस्ट करा देता हूँ। तो ये जो हमारा हो गया वीडियो ऑडियो का हो गया। तो चलिए इसमें जो है ऑडियो वीडियो देते हैं। तो ये मेरा हो गया वीडियो हो गया और ये जो है ऑडियो हो गया, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम अब लाइन देते हैं। ये इसका AC कॉर्ड हो गया। यहाँ पे मैंने लाइन दिया, देखिए लाइन देने के बाद ये जो देख सकते हैं यहाँ पे LED जो जल रहा है इंडिकेट कर रहा है कि ये जो है ऑन हो चुका है, ठीक है। और आपको साउंड भी यहाँ पे सुनाई दे रहा होगा। सुनिए यहाँ पे मैं आपको सुनाता हूँ। सुनाई दे रहा होगा, ठीक है, आपको साउंड जो है सुनाई दे रहा होगा और यहाँ पे पिक्चर भी आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम था IC से। तो IC ना मिलने के कारण ये जो है हमें बोर्ड लगाना पड़ा, ठीक है। तो अभी जो है प्रॉब्लम ये सॉल्व हो चुका है। मैंने इसे चलाकर आधे 1 घंटा चेक भी किया है। अब ये सब प्रॉब्लम नहीं आ रहा है पहले जैसा जो मैं आपको दिखा चुका हूँ। तो चलिए आज की इस वीडियो को फिलहाल यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा क्योंकि ऐसी हेल्पफुल कंटेंट आपको रोजाना यहाँ पे मिलता रहता है। चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।